आज सड़कों पर हजारों छात्र उतर आए हैं। यूजीसी नियम वापस लो। इनकी खाप पर छात्रों के भविष्य खिलवाड़ बंद करो। यह सिर्फ नियमों का मुद्दा नहीं है, यह हर उच्च न्यायालय की आवाज है, तो सबसे बड़ा असर छात्रों के भविष्य पर पड़ता है। सवाल यह है, क्या छात्रों की आवाज सुनी जाएगी या फिर ये आवाज भीड़ में दब जाएगी? अगर शिक्षा बदलेगी तभी भविष्य बदलेगा। आज यहाँ बड़ी संख्या में छात्र एकत्र हुए हैं। इनका उद्देश्य किसी के खिलाफ खड़ा होना नहीं, बल्कि अपनी बात शांतिपूर्ण तरीके से रखना है। ये विरोध नहीं, अपनी आवाज रखने की कोशिश है। ये भीड़ नहीं, भविष्य की उम्मीद है। छात्र चाहते